ऐसे क्या चार इंफॉर्मेशन हैं, व्हाट आर द फोर थिंग्स दैट दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, आपको ऐसी क्या चीजें मिल रहा है, ऐसी क्या फोर थिंग्स आपको मिल रहे हैं क्या उनके साथ, इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन मिल रहा है। सो लेट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 25। ऑलरेडी हमने क्वेश्चन नंबर 24 तक कर लिया है, अगर आपको जानना चाहते हैं तो आप सारा सीरियल वाइज 1 to 24 आपको मिल जाएगा इन अ सीक्वेंस कि कौन सा क्वेश्चन कब से और कब तक हुआ है। आज डेट वही है 28/9/5:55, डे वन है और आज हमें पहला डे हमारा डे 7 तक का चैलेंज है। लेट सी होता क्या है, लेकिन वन थिंग यू कैन टेल, यू कैन से विथ मी एंड दैट इज आई बिलीव इन माई सेल्फ। प्लीज टेल विथ मी, आई बिलीव इन माई सेल्फ एंड आई कैन एंड आई विल। वक्त का तकाजा है, वक्त का तकाजा है लहरों से होके जाना है, वक्त का तकाजा है लहरों से होके जाना है, अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन, नापना आसमां अभी बाकी है। तो चलिए क्लियर करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की, मतलब इस सीरीज की अगली वीडियो को। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 25 ए क्या बोलता है, मेंशन एनी फोर, वी आर इन अ सिचुएशन दैट यू इवन नॉट नो व्हाट इज द क्वेश्चन इज एंड इवन आई आल्सो डोंट नो दैट व्हाट द क्वेश्चन इज, व्हाट इज द आंसर इज। दिस विल बी एन आइडियल सिचुएशन इफ यू आर रिवाइजिंग फॉर द फर्स्ट टाइम और यू आर लर्निंग फॉर द फर्स्ट टाइम। I hope you believe in yourself and you can. I can and I will. Let's start. Mention any four information which assist the auditor in accepting and continuing a relationship with the client. What is, as per SA 220, SA 220 is what, quality control, do quality control hai hamare paas, aisa humne yaad kiya tha. So now, ऐसी क्या चार इंफॉर्मेशन हैं, व्हाट आर द फोर थिंग्स दैट दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, आपको ऐसी क्या चीजें मिल जाए उनके साथ, फोर थिंग्स दैट दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, आपको ऐसी क्या चीजें मिल जाए, ऐसी क्या फोर चीज आपको मिल जाए कि आप उनके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू करेंगे, किसके साथ, ऑर्गेनाइजेशन के साथ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द आंसर। आंसर इज दिस, information which assists the auditor in accepting, information that assists the auditor in accepting and continuing the relations with the client. ये questions का छापी हुई line यहाँ पे आ गई है। As per SA 220 यहाँ पे नाम लिखेंगे quality control for an audit of financial statement, ठीक है। The auditor should obtain information considered necessary in the circumstances before accepting an engagement with a new client. What it is saying, the auditor should obtain, हमें लेना चाहिए, उनसे obtain करना चाहिए, हासिल करना चाहिए informations को हमें उनसे हासिल करना चाहिए। It means that we need to obtain information which are necessary as per the circumstances, as and when applicable, as we said, just like that in the circumstances before. One warning or one suggestion is before accepting an engagement with a new client. अगर new client के साथ अगर आप agreement का इंतजार है उसके पहले आप obtain कर लीजिए और information circumstances के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद when deciding whether to continue an existing engagement and when considering acceptance of new existing client. अब यहाँ पे क्या लिखा, when deciding whether to continue, I need to continue with my previous things or previous client, then also and when considering acceptance of a new agreement, the following information would assist the auditor in accepting and continuing that. These are the following four information which assist the auditor to continue or to go with the management's. Okay, what are these informations? The first one is the integrity of the principal owner, uski imandari. Agar wo imandar hai, we have a basic principle in which I have covered is the integrity. Integrity hai hamare paas to wo uske sath bhi hai to hum uske sath jayenge. Whether the engagement team is competent to perform audit engagement. कॉम्पिटेंट टीम है यानी पहली बात इंटीग्रिटी हो गई, दूसरी बात कॉम्पिटेंसी हो गई,
तीसरी बात whether the firm and the engagement team can comply with the relevant ethical requirement. Ethical requirement मतलब ethics को follow कर पाएगा या नहीं कर पाएगा. Significant matters that have been arising during the current or previous audit engagement and the implication of for the continuing relationship. तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि हमें information obtain करना चाहिए necessary circumstances में. ऐसे factors जो decide करेंगे हमें continue करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. पहली बात तो integrity होगी, दूसरी बात तो competency होगी, तीसरी बात ethical requirement, ethics उनके पास है या नहीं, और हमारा relationship previously जो हमने बोला था क्या उन्होंने कर पाया, previous follow-ups हो रहे हैं या नहीं, जो हमारे observations हैं उनको काम कर रहे हैं या नहीं, या ignore कर दे रहे हैं, हमारी कोई value नहीं कर रहे, just like this. Okay, so we are done with the question number 25A. I hope you liked it. Question number B of 25A. State the significant difficulties encountered with reference to 262 मतलब 260 मतलब 7 communication with TCWG से communication with those charged with governance यहाँ पे भी लिखा हुआ है. तो यहाँ पे बोल रहा है answer में आते हैं सीधा direct significant difficulty encountered during the audit. As per asset 260 communication with those charged with significant difficulties. अब देखो ये एक general सा question है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या पूछ रहा है वो, कि ऐसी क्या क्या डिफिकल्टीज आती है. जैसे पूछ रहा है वो कि ऐसी क्या क्या डिफिकल्टीज आती है, जैसे हम क्लाइंट के पास जाते हैं बोलते भैया ये दे दो, इतना टाइम दे दो, वो दे दो, वो दे दो, तो उसमें से कौन सा सिग्निफिकेंट है जो हमें कम्युनिकेट करना चाहिए TCWG के साथ, वही यहाँ पे बात होगी. कुछ ऐसी बातें जो कि हम नहीं कर सकते TCWG से, जैसे कि जो इम्पोर्टेंट नहीं, सिग्निफिकेंट नहीं, वो आप जाके बात नहीं करें. उसी लिए इसमें ये बताया गया क्या क्या इंपॉर्टेंट. सिग्निफिकेंट डिलेज इन मैनेजमेंट ऑडिट रिक्वायरमेंट, जैसे हमने उनसे मांगा कि बैंक स्टेटमेंट दे दो आप, तो वो नहीं दे रहे, बार बार हम मांगने सर क्योंकि बैंक स्टेटमेंट से मेरे को बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक करना है, तो दैट इज सिग्निफिकेंट. एंड अननेसेसरी ब्रीफ टाइम विद इन विश टू कम्प्लीट, एक अननेसेसरी ब्रीफ टाइम बोले कि 10 दिन में ऑडिट खत्म, एक हफ्ते में ऑडिट खत्म कर दो, इट इज नॉट पॉसिबल इफ द ऑर्गेनाइजेशन इज ह्यूज एंड इफ इट इज ए स्टैट्यूटरी ऑडिट. ठीक है, तो टाइमिंग की बात हो गई और एक रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट में डिले हो गया. एक्सटेंसिव अनएक्सपेक्टेड एफर्ट रिक्वायर्ड टू ऑब्टेन सफिशिएंट अवेलेबिलिटी ऑफ अनएक्सपेक्टेड इन्फॉर्मेशन, जो चाहिए वो मिल नहीं रहा है. रेस्ट्रिक्शन इम्पोज किया, तुम इनसे नहीं मिल सकते, उनसे नहीं मिल सकते, ये है वो है. Management unwillingness to make a stand to its assessments entities ability to continue going concern when requested. ये important चीज है और technical है. Management's unwillingness, वो नहीं चाहता to make or extend its assessment of the entities ability to continue as a going concern when he is requested. Management unwilling है to make extend to its assessment of the entities ability to continue as a going concern. मैनेजमेंट बोला नहीं, हमको नहीं करना, वी आर नॉट अ गोइंग कंसर्न, लेट इट बी, लेट इट बी. तो ये हमें TCWG के साथ डिस्कस करना होगा, है कि नहीं रे भाई. नाउ क्वेश्चन नंबर सी 25C. द ऑडिटर मे एक्सरसाइज हिज जजमेंट टू आइडेंटिफाई व्हिच रिस्क आर सिग्निफिकेंट रिस्क. Auditor may exercise his judgment to identify which risk are significant risk. The auditor may exercise his judgment to identify which risk are. Explain the above in the context of proceedings of 15 divided by 3 कर लिए थे अपने, याद है आपको. तो उसमें क्या हुआ था, उसमें ये हुआ था कि हम रिस्क के बारे में बात कर रहे थे. ठीक है, तो एज पर एसएफ आइडेंटिफिकेशन ऑफ द सिग्निफिकेंट रिस्क, एसएफ 315 क्या बोलता है. अच्छा, इसका नाम क्या है, आइडेंटिफाइंग असेसिंग द रिस्क ऑफ द मटेरियल मिसस्टेटमेंट थ्रू अंडरस्टैंडिंग द एंटिटी एंड इट्स एनवायरमेंट. व्हाट अ लाइन, ये ऐसे थोड़ी सी मतलब बहुत अच्छी ऐसे, आइडेंटिफाइंग एंड असेसिंग द रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट थ्रू अंडरस्टैंडिंग द एंटिटी एंड इट्स एनवायरमेंट. Define significant risk as an identified assessed risk of material misstatement that in the auditor's judgment requires special audit consideration. अभी क्या बोल रहे हैं कि defines, ये ऐसे define करता है कि significant risk as an identified and assessed risk. Significant risk are those risks which are identified and assessed
ऑफ मटेरियल स्टेटमेंट दैट इन द ऑडिटर्स जजमेंट रिक्वायर्स स्पेशल ऑडिट कंसिडरेशन, ऐसी चीज जिससे ऑडिटर का स्पेशल कंसिडरेशन चाहिए. एज पार्ट ऑफ द रिस्क असेसमेंट द ऑडिटर शैल डिटरमाइन वेदर एनी ऑफ द रिस्क आइडेंटिफाइड आर इन द ऑडिटर्स जजमेंट. ओके, शैल डिटरमाइन वेदर एनी ऑफ द रिस्क आइडेंटिफाइड आर इन द ऑडिटर्स जजमेंट. अ सिग्निफिकेंट रिस्क In exercising this judgment, the auditor shall exclude the effect of the identified control related to the risk. अब ये क्या बोल रहा है? Second para, थोड़ा सा complicated है. As part of the risk assessment, the auditor shall determine whether any of the risk identified, कोई भी risk जो identified हुआ है, are in the auditor's judgment a significant risk? क्या auditor के judgment में वो significant है या नहीं? और इन एक्सरसाइजिंग दिस जजमेंट, इस जजमेंट को फॉर्म करने में द ऑडिटर शैल एक्सक्लूड द इफेक्ट ऑफ द आइडेंटिफाइड कंट्रोल रिलेटेड टू द रिस्क. अब ये रिस्क, ये जजमेंट फॉर्म करने के लिए कि ये रिस्क सिग्निफिकेंट रिस्क है या नहीं है और इसका हमारे पे इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, मटेरियली है, मटेरियल है या नहीं है, तो उसको ये डिसाइड करते वक्त एक्सक्लूड कर देना चाहिए इफेक्ट ऑफ आइडेंटिफाइड कंट्रोल्स आइडेंटिफाइड कंट्रोल्स रिलेटेड टू द रिस्क. जो हमारे पास कंट्रोल है आइडेंटिफाइड रिस्क कंट्रोल, जो उसको एक्सक्लूड कर दी, क्या कंट्रोल की वजह से आप उसको ट्रैक कर रहे हो, बल्कि हमें ये सोचना चाहिए कि भैया भाई साहब ये रिस्क है आप, बट ये रिस्क कहाँ से अराइज हो रहा है, वो सिग्निफिकेंट है या नहीं. इन एक्सरसाइजिंग जजमेंट एज टू विच रिस्क का सिग्निफिकेंट, ये हुआ क्वेश्चन का मेन पार्ट कि कौन सा रिस्क सिग्निफिकेंट रिस्क है. द ऑडिटर शैल कंसीडर एटलीस्ट द फॉलोइंग. अब क्या क्या चीज़ें हम कंसिडर करेंगे कि ये रिस्क सिग्निफिकेंट है, वो दीज आर द फैक्टर्स वी नीड टू कंसिडर. क्या क्या फैक्टर्स हमें कंसिडर करनी चाहिए, देखिए. पहली बात, वेदर रिस्क इज अ रिस्क ऑफ फ्रॉड. बोल रहे हैं कि जो रिस्क हुआ दैट इज अ रिस्क ऑफ द फ्रॉड, मतलब पहली बात रिस्क ऑफ फ्रॉड, मतलब ये फ्रॉड की वजह से रिस्क आ रहा है क्या. दूसरी बात, वेदर द रिस्क इज रिलेटेड टू अ रीसेंट सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक अकाउंटिंग और अदर डेवलपमेंट. वेदर रिस्क इज रिलेटेड टू रीसेंट सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग, कोई रीसेंट सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक अकाउंटिंग और अदर डेवलपमेंट्स, कोई नया डेवलपमेंट है उससे रिलेटेड है क्या, मतलब कुछ जानबूझ के किया जा रहा है क्या. लाइक चेंजेस इन द रेगुलेटरी एनवायरनमेंट एटसेट्रा एंड देयरफॉर रिक्वायर स्पेसिफिक अटेंशन. इसलिए स्पेसिफिक अटेंशन उसके लिए चाहिए. हम क्या बोल रहे कि कोई कौन सा रिस्क सिग्निफिकेंट रिस्क उसको आइडेंटिफाई कर रहे हैं. द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द ट्रांजेक्शन, कॉम्प्लेक्सिटी ट्रांजेक्शन की क्या, ये भी डिसाइड करता है. अगर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो सिग्निफिकेंट रिस्क हो सकता है या नहीं हो सकता है. वेदर द रिस्क इन्वॉल्व सिग्निफिकेंट ट्रांजेक्शन विद द रिलेटेड पार्टी, अगर रिलेटेड पार्टी से तो हम इसको सिग्निफिकेंट मान सकते हैं. द डिग्री ऑफ सब्जेक्टिव इन द मेजरमेंट ऑफ द फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द रिस्क स्पेसिफिकली स्पेशली दोज मेजरमेंट इन्वॉल्विंग अ वाइड रेंज ऑफ मेजरमेंट अनसर्टेन. द डिग्री ऑफ सब्जेक्टिविटी इन द मेजरमेंट ऑफ द फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू रिस्क, जब हम कितना सब्जेक्टिव है कितना सिग्निफिकेंट है इसका मेजरमेंट जब करते हैं फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में रिलेटेड टू द रिस्क, रिस्क का जब हम ये पता करते हैं कितना ये सिग्निफिकेंट है, स्पेसिफिकली दोज मेजरमेंट इन्वॉल्विंग अ वाइड रेंज ऑफ मेजरमेंट अनसर्टेनिटी, ऐसे जो मेजरमेंट्स हैं जिसमें बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है कि ऐसा है वैसा, तो उसको हम सिग्निफिकेंट मान सकते हैं. Whether risk involves significant transactions that are outside the normal course of the business for the entity or that otherwise appear to be unusual. क्या ऐसी कोई transaction है जो unusual है, क्या ऐसी कोई transaction है जो normal course of the business में नहीं है, outside the normal course of the business है, तो वो भी हम मान सकते हैं. So क्या क्या चीज़ें हैं, एक बार conclude करें तो risk of the fraud है, एक बार conclude करें तो risk of the fraud, और एक कोई नई चीज़ अपने लेके आए हैं, नई चीज़ जैसे कि यहाँ पे रिसेंट कुछ चीज़ अमेंडमेंट सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक अकाउंटिंग और अदर डेवलपमेंट्स अगर आया है, लाइक चेंजेस इन रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, रेगुलेटरी इन्वायरमेंट, ठीक है.
कॉम्प्लेक्स है, बहुत कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द ट्रांजेक्शन, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ट्रांजेक्शन बहुत ज़्यादा है, वेदर द रिस्क ये ऐसे भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, तो उसी लिए कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द ट्रांजेक्शन, वेदर रिस्क इन्वॉल्व सिग्निफिकेंट ट्रांजेक्शन विद रिलेटेड पार्टी, अगर रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजेक्शन है तो, और सब्जेक्टिविटी अगर अनसर्टेनिटी है अमाउंट में तो भी उसका इफेक्ट पड़ेगा, वेदर द रिस्क इन्वॉल्व सिग्निफिकेंट ट्रांजेक्शन दैट आर आउटसाइड द नॉर्मल कोर्स ऑफ द बिजनेस फॉर द एंटिटी और दैट अदरवाइज अपीयर टू बी अनयूजुअल या फिर अनयूजुअल है। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 26 कर, क्वेश्चन नंबर 26 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, इसके पहले मुझे कलर चूज करना पड़ेगा, कलर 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 कौन सा लें, कौन सा लें, कौन सा येलो। ठीक है, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव एंड फंक्शन ऑफ द ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस स्टैंडर्ड बोर्ड AASB एश्योरिंग ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस स्टैंडर्ड बोर्ड AASB। आंसर वुड बी ऑब्जेक्टिव एंड फंक्शंस ऑफ द ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस बोर्ड और विल बी और हेडिंग, यहाँ पे सारा कुछ तो ब्लैक कर दिया है एक्चुअली। द फॉलोइंग आर द ऑब्जेक्टिव एंड फंक्शन ऑफ द ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस स्टैंडर्ड बोर्ड, फॉलोइंग्स आर द ऑब्जेक्टिव एंड, हमारे ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस स्टैंडर्ड बोर्ड का क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, ये क्वेश्चन पूछा अगर जाए तो हम क्या जवाब देंगे। जवाब देंगे कि रिव्यू करना है, फॉर्मुलेट करना है, रिव्यू करना है, डेवलप करना है, रिव्यू करना है, फॉर्मुलेट करना है, फॉर्मुलेट करना है, दो ही चीज़ करनी है जहाँ तक मेरे को लग रहा है, एक तो रिव्यू कर लो, एक फॉर्मुलेट कर लो। आपको दो मिनट में हम समझा दे रहे हैं कि रिव्यू क्या करना है और फॉर्मुलेट क्या करना है। जैसे ये हो गया मेरा, ये रिव्यू का कॉलम हो गया, क्या एक्सप्लेनेशन है, रिव्यू का कॉलम हो गया और ये फॉर्मुलेट का कॉलम हो गया। ठीक है, तो हमें रिव्यू करना है एग्जिस्टिंग एंड एमर्जिंग ऑडिटिंग प्रैक्टिस, पहली बार एग्जिस्टिंग एंड एमर्जिंग दोनों का ऑडिटिंग प्रैक्टिस को अपने रिव्यू करना है। ठीक है, वर्ल्ड वाइड मतलब पूरा वर्ल्ड में, और फॉर्मुलेट करना है एंगेजमेंट स्टैंडर्ड्स कंट्रोल ऑन क्वालिटी कंट्रोल एंड स्टेटमेंट्स ऑन ऑडिटिंग सो दैट दिस मे बी इशूड अंडर द अथॉरिटी, स्टेटमेंट्स ऑन ऑडिटिंग को भी फॉर्मुलेट करना है। दो चीज़ें हो गई, फिर से रिव्यू करना है, रिव्यू एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड्स एंड स्टेटमेंट्स को ये रिव्यू करेंगे रेलेवेंस के लिए कि रेलेवेंट है या नहीं। टू डेवलप अ गाइडलाइंस नोट्स, ये गाइडेंस नोट भी डेवलप करते हैं, ये हमें अलग से देखना है। रिव्यू द एग्जिस्टिंग गाइडेंस नोट, ये एग्जिस्टिंग गाइडेंस नोट को भी रिव्यू करेंगे कि वो रेलेवेंट है या नहीं, अभी काम है या फिर कोई चेंजेस रिक्वायर्ड है। टू रिव्यू टू फॉर्मुलेट जनरल क्लैरिफिकेशन, कोई जनरल क्लैरिफिकेशन चाहिए कि इसमें चाहिए कि इसमें ये वाला हमने इशू किया, उसमें कुछ क्लैरिफिकेशन, कोई नोटिफिकेशन आता है ना तो उसमें कोई क्लैरिफिकेशन देना। टू फॉर्मुलेट एंड इशू टेक्निकल गाइडेंस भी प्रोवाइड करेंगे, टेक्निकल गाइडेंस। ठीक है, ये रिव्यू करेंगे प्लस डेवलप भी करेंगे गाइडेंस नोट वाला केस। तो एग्जिस्टिंग एंड इमर्जिंग ऑडिटिंग प्रैक्टिसेस वर्ल्ड वाइड जो हैं, ये प्रैक्टिस की बात की जा रही है। फिर एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड्स एंड स्टेटमेंट्स को रिव्यू करेंगे रेलेवेंसी के ऊपर, फिर गाइडेंस नोट डेवलप करेंगे और उसको रिव्यू करेंगे, फॉर्मुलेट करेंगे एंगेजमेंट स्टैंडर्ड्स और स्टैंडर्ड्स ऑन क्वालिटी कंट्रोल। ओके, ठीक है, और जनरल क्लैरिफिकेशन ये देंगे और टेक्निकल गाइडेंस भी ये लोग देंगे। ठीक है, तो ये हमारे हो गए AASB ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस बोर्ड, इजंट इट। नाउ ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस स्टैंडर्ड बोर्ड का ये फंक्शन है, आई होप आपको याद हो गया होगा
Now move to the question number. Now move to the question number 27. State with reason in sort whether the following statement is correct or incorrect. State with the reason in sort. Chote mein, chota sa batana hai, whether the following statement is correct or incorrect. Oh my god, itne chote answer ka tum wait kar rahe the itna der se. Sab to bhaiya baba ji tha. Rajkumar baba. Let it be. Following statement is correct or incorrect. The basic objective of audit does not change with reference to nature. Nature ke saath change nahi hota. Nature ke saath change nahi hota objective of the audit. Kya ye sahi hai ya galat hai? To objective bhaiya kaise change ho sakta hai? An audit is an independent examination of the financial information of any entity, whether profit oriented or not. अपना पुराना वाला डेफिनेशन. An audit is an independent examination of financial statement of entity whether profit oriented or not, and irrespective of its size and legal form, where such an examination is conducted with a view to express an opinion thereon. Oh ho, yaad hai that. It is clear that the basic objective of auditing, that is expression of opinion on financial statement, does not change. हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव तो भैया ओपिनियन फॉर्म करना है whether the financial statements are showing true and fair view, only true and fair view, not the correct view, okay? ठीक है, कुल मिलाजुला आप ऑडिटिंग का डेफिनेशन चिपका दीजिएगा और बोल दीजिएगा कि भैया करेक्ट है, ऑब्जेक्टिव चेंज नहीं होता है. ठीक है, एडवांटेजेस ऑफ इंडिपेंडेंट ऑडिट हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं. एडवांटेजेस ऑफ इंडिपेंडेंट ऑडिट, वही वाला केस आपको अगर सारे वीडियोस आप सीरियल में देखेंगे तो ऊपर क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर कौन सा था मुझे याद नहीं एग्जैक्टली, बट एडवांटेज ऑफ इंडिपेंडेंट ऑडिट हमने एफएम मतलब कि फाइनेंशियल इंटरेस्ट की बात हो रही थी, फिर मॉरल चेक की बात हो रही थी, उस सेटलिंग ऑफ टैक्सेस की बात हो रही थी, सेटलिंग ऑफ ट्रेड डिस्प्यूट की बात हो रही थी, ये सारे बेनिफिट अब बता रहे हैं, फिर मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड्स की भी बात हो रही. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट, नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिटेक्शन द फ्रॉड एरर ड्यूटी ऑफ एन ऑडिटर. ये भी क्वेश्चन हमारा किया हुआ है, आपको याद होगा एक सेम क्वेश्चन अगर ऊपर से देखेंगे तो ऐसे 240 वाला मिल जाए. देखिए ये वाला जो हम फाइनेंशियल इंटरेस्ट, मोरल चेक, सेटलिंग लाइबिलिटी, सेटलिंग ट्रेड डिस्प्यूट. ठीक है, डिटेक्शन 240 वाला हमने बहुत बार बात कर लिया है, इसमें ऐसे 240 और 200 वाला ऊपर भी बात किया हुआ था. ठीक है, नाउ वी शुड राइट अ शॉर्ट नोट ऑन फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग. ये नया क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. ये रहा राइट अ शॉर्ट नोट ऑन द फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग. ये रहा राइट अ शॉर्ट नोट ऑन द फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग. ओके, तो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में एक अमेंडमेंट आया है 240 में कि हमें कैसे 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 रिपोर्टिंग करनी है. ठीक है, सो वी आर गोइंग टू जस्ट क्रैक दिस. हम इस चीज को पहले समझेंगे क्या है कैसे है, फिर इसके बारे में अच्छे से बात करेंगे. पहली बात तो ये कुलजा भाई तुम हाँ खुलिया. तो आंसर में क्या बोला, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इन्वॉल्व्स intentional misstatement including omission of amounts or disclosure in the financial statement to deceive financial statement users. It can be caused by the effort of the management to manage earning in order to deceive financial statement. Okay, so what it is that पहली बात इसको इरेज करते हैं
और एक हाइलाइटर लेते हैं जिससे आपको जो मैं पढ़ा रहा हूँ दिखाई दे। तो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इन्वॉल्व्स इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट इंक्लूडिंग ओमिशन ऑफ द अमाउंट्स और डिस्क्लोजर ऑफ इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब वो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग होता क्या है, इन्वॉल्व्स इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट। क्या जोर से बोलिएगा, इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट। ठीक है बोलो भाई, इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट, इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट। इट इंक्लूड्स ओमिशन ऑफ द अमाउंट्स और डिस्क्लोजर। आपने ओमिशन ऑफ द अमाउंट किया है, डिस्क्लोजर और डिस्क्लोजर भूल गए हैं, अमाउंट में आपने ओमिशन किया है, भूल गए आप डिस्क्लोज करना भूल गए हैं। तो टू रिसीव द फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूजर्स, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इंटेंडेड यूजर है, स्टेक होल्डर्स है, उनको आप धोखा देना चाहते थे। इट कैन बी कॉज बाय द एफर्ट ऑफ द मैनेजमेंट टू मैनेज अर्निंग इन ऑर्डर टू रिसीव फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूजर बाय इन्फ्लुएंसिंग देयर परसेप्शंस एज टू द एंटिटीज परफॉर्मेंस एंड प्रॉफिटेबिलिटी। सच अर्निंग मैनेजमेंट मे स्टार्ट आउट विथ सम स्मॉल एक्शंस और इन अप्रोप्रिएट एडजस्टमेंट अजम्पशन एंड चेंजेस इन जजमेंट बाय द मैनेजमेंट पर प्रेशर एंड इंसेंटिव्स मे लीड दीज एक्शन टू इंक्रीज इन द एक्सटेंट एंड दे रिजल्ट इन फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्ट। इन सम एंटिटीज मैनेजमेंट मे बी मोटिवेटेड टू रिड्यूस अर्निंग बाय मटेरियल अमाउंट मैक्सिमाइजिंग इन प्रॉफिट। भैया मोटिवेशन तो आप बहुत बार सुने होंगे, लेकिन मैनेजमेंट अगर आप, दैट कैन बी योर गोल इज टू अर्न मनी, दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ योर मोटिवेशन। यू कैन बी मोटिवेटेड, या मनी इज कैन बी अ मोटिवेशनल फैक्टर एज द केस में। हम ऑडिट में भी ये बात पढ़ते हैं, तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर मैनेजमेंट, ये क्या लिखा है कि अगर मैनेजमेंट मोटिवेटेड है टू रिड्यूस द अर्निंग बाई द मटेरियल अमाउंट, to reduce the earning by a material amount to minimize taxes, taxes को बचाने के लिए या फिर profit को बढ़ाने के लिए कुछ भी कर सकता है भैया, वो fraudulent reporting कर सकता है, fraudulent financial reporting में भी complies with the following। अब कैसे, manipulation, falsification including forgery or alteration of accounting records or supporting documents from which the financial statements are prepared। हमने manipulate कर दिया, जैसे stock की बात होगी, stock up और down कर दिया accordingly, जैसे profit बढ़ाना हो या घटाना हो, misrepresentation in an accordingly, जैसे profit बढ़ाना हो या घटाना हो, misrepresentation in an intentional omission from कोई ऐसी चीज, जैसे कि मैंने डेटर को दिखाया नहीं, मतलब सेल दिखाई नहीं, अपनी सेल हो गई है, intentional misapplication of accounting principle relating to the amounts, ठीक है। fraudulent financial reporting often involves management override of controls that otherwise may appear to be operating effectively। okay, fraudulent financial reporting may be accomplished by the following, in following से accomplished की जा सकती है, ठीक है। अगर एक बड़ी पिक्चर के बारे में हम बात करें, बड़ी पिक्चर रेस थ्री नहीं, तो फाइनेंशियल fraudulent financial reporting FFR, ठीक है। इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट इसमें इन्वॉल्व होगा, इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट। मैनेजमेंट की तीखी नजर है, ठीक है, मैनेजमेंट की तीखी नजर है, इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट करेगा। इट इन्वॉल्व्स, हम बोले कि इंटेंशनल मिसस्टेटमेंट और ओमिशन भी शामिल होगा, डिस्क्लोजर भी अगर आप गलत किए वो भी शामिल होगा। रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क की बात कर रहे हैं ना, इट कैन बी कॉज बाई एफर्ट ऑफ द मैनेजमेंट, इन्हीं के एफर्ट्स की वजह से, इट कैन बी कॉज बाई द एफर्ट्स ऑफ द मैनेजमेंट और अमाउंट डिस्क्लोजर इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट। हमने यहाँ पे अमाउंट्स की बात करी, डिस्क्लोजर की बात करी, इंटेंशनल की बात करी, ठीक है। डिसीव फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूजर्स बाय इन्फ्लुएंसिंग देयर परसेप्शंस एज टू द एंटिटीज परफॉर्मेंस एंड प्रॉफिटेबिलिटी। May start out with small actions or inappropriate adjustment or assumption changes, ठीक है। अब ये मैनेजमेंट क्या किया, बुद्धि लगाया, थोड़ा सा छोटा सा इसका बुद्धि है, लेके अपने स्टाफ्स को बोला कि भाई देख, ऐसे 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 चीज़ों को दिखा दे,
एजम्पशंस लगा ले कि ऐसा नहीं ऐसा, जैसे कि अगर हम वैल्यूएशन करते हैं कॉस्ट और एनआईवी जो, तो कॉस्ट को रिड्यूस कर देगा मार्केट वैल्यू जहाँ से लेता है, नेट रियलाइजेबल वैल्यू या मार्केट वैल्यू, सो उसको भी वो क्या करेगा कि कम करवा देगा, कोई और फैक्टर किसी और एजम्पशन पे ले लेगा, जैसे कि बेसिस फ्रॉम लास्ट 30 डेज का बेसिस दिया जाएगा या फिर उसको घटा के 15 दिन कर दिया जाएगा, तो ये मैनिपुलेशन हो जाएगा, ये मिस रिप्रेजेंटेशन कर लेगा, इंटेंशनल मिस एप्लीकेशन करेगा अकाउंटिंग पॉलिसी का जानबूझ के, ये इंटेंशनल ओमिशन करेगा जानबूझ के, गलत दिखाएगा, फॉल्सिफिकेशन और अल्टरेशन ऑफ अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, गलत अकाउंटिंग रिकॉर्ड दिखाएगा। सो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग ऑफन इन्वॉल्व्स मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ द कंट्रोल दैट अदरवाइज मे अपीयर टू बी ऑपरेटिंग इफेक्टिवली, कि ये ओवरराइड कर रहा है कंट्रोल का पावर का इसके पास जो है, ठीक है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? ऐसा हो ही नहीं सकता जी, सही पकड़े आप, ऐसा हो ही नहीं सकता कि समझ में ना आए। मंजिल चल भाई, रेस ले रहा है, हम भी ले ले क्या? With reference to SA320, indicate the factors which may affect the identification of an appropriate benchmark. With reference to SA320, indicate the factors which may affect the identification of an appropriate benchmark. इंडिकेट करो वैसे फैक्टर्स को जो अफेक्ट करेगा आइडेंटिफिकेशन को, मतलब पहचानना किसी से ऑफ आइडेंटिफिकेशन ऑफ एप्रोप्रिएट बेंचमार्क इन डिटरमाइनिंग मटेरियलिटी, ऐसी क्या फैक्टर्स है जो ये डिटरमाइन करेगा मटेरियलिटी, मटेरियलिटी डिफाइन डिटरमाइन करेगा कि ये चीज मटेरियल और मटेरियल नहीं है, क्या मटेरियलिटी लेबल होना चाहिए फॉर द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एज अ होल। आंसर, फैक्टर्स दैट मे अफेक्ट द आइडेंटिफिकेशन ऑफ एन एप्रोप्रिएट बेंचमार्क इन डिटरमाइनिंग मेटेरियलिटी, ऐसे आपको पता है 20/3 करिए 0.616 इज तो ही मटेरियल है, तो मेटेरियलिटी इन प्लानिंग एंड परफॉर्मिंग एन ऑडिट, डिटरमाइनिंग मेटेरियलिटी इन्वॉल्व्स द एक्सरसाइज ऑफ द प्रोफेशनल जजमेंट। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, प्रोफेशनल जजमेंट ही लगाना पड़ेगा। अ परसेंटेज इज ऑफन अप्लाइड टू चूजन बेंचमार्क एज अ सर्टेन पॉइंट ऑफ डिटरमाइनिंग मेटेरियलिटी टू फॉर द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एज अ होल। फैक्टर्स दैट मे अफेक्ट द आइडेंटिफिकेशन ऑफ एन अप्रोप्रिएट बेंचमार्क इंक्लूड द फॉलोइंग, क्या क्या फैक्टर्स है? पहला फैक्टर द एलिमेंट ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फॉर एग्जाम्पल एसेट्स लायबिलिटी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के देयर आर आइटम्स ऑन व्हिच द अटेंशन ऑफ द यूजर्स ऑफ द पर्टिकुलर एंटिटीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट टेंड्स टू फोकस, फॉर एग्जाम्पल फॉर द पर्पज ऑफ इवेल्युएटिंग फाइनेंशियल परफॉर्मेंस यूजर मे टेंड टू फोकस ऑन प्रॉफिट एंड रेवेन्यू, तो उसको भी हम मटेरियल मानेंगे, उस पॉइंट को भी हम मटेरियल मानेंगे जिसपे यूजर्स का इंटेंशन हो, ज्यादा इंटेंशन हो। फिर नेक्स्ट पॉइंट इज व्हाट नेक्स्ट इज नथिंग। हमने दो बातों पे ध्यान दिया, पहला वो था कि अगर वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम है इंक्लूड है उसमें वो, या फिर जो यूजर्स है इंटेंडेड यूजर है उनके लिए वो मैटर करता है मोस्ट, तो वो भी मटेरियल माना जाएगा, वो भी फैक्टर्स है। The nature of the entity, whether the entity is in its life cycle and the industry, economic environment of which the entity operates. The nature of the entity, किस type का entity है, उस हिसाब से हम define करेंगे। जैसे कोई भी entity अगर trading है तो उसका main चीज क्या है, और कोई entity अगर trading है तो उसका main चीज क्या है, और कोई company का operational activity ज़्यादा है, किसी का operational activity कम है, तो वहाँ से materiality sell होगा, किसी का services है, किसी का sell है, किसी का supply है,
Okay. The entity's ownership structure and its way to finance. For example, if the entity is financed solely by the debt other than equity, user may put more emphasis on the asset and claim on them than on the entity's earning. बात सही है. अगर फंक्शन कैसे करता है, उसकी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कैसे फुलफिल होती है, तो वो कैसे डिसाइड होगा. वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट अगर मैं देख रहा हूँ, मेरा इक्विटी सेल्फ ओन्ड है, मतलब मैं और मेरी ग्रुप सेल्फ ओन फंडिंग कर रही है अगर हमारे इंस्टीट्यूट में, सो मतलब मेरी जो ऑर्गेनाइजेशन है, वैसे ही अगर आपका, अगर सपोज कोई एग्जाम्पल में किसी ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग किया जा रहा है और दैट फंडिंग दैट वर्किंग कैपिटल इज गैदर्ड जा रहा है और दैट फंडिंग दैट वर्किंग कैपिटल इज गैदर्ड विद द बैंक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, यू कैन से मॉर्गेज, सो डेट पब्लिक पब्लिक इशू के साथ आ रहा है. सो दीज आर द फैक्टर्स. वहाँ पे उनके लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एसेट की वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं होगी जितनी उसकी अर्निंग और क्लेम की वैल्यू होगी. द रिलेटिव रिलेटिव वॉलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क और रिलेटिव वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क वॉलेटिलिटी सही प्रोनाउंसिएशन है यानी ठीक है जो है ये रिलेटिव वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क ये भी एक फैक्टर है. सो ओके सो लेट्स कंक्लूड द क्वेश्चन नंबर 30. क्वेश्चन नंबर 30 क्या बोलता है, 30 कि हम किन किन चीजों को देख के बताएंगे कि ये मटेरियल. ठीक है, पहली बात, अगर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आइटम्स में आता है जैसे कि एसेट्स, ठीक है. दूसरा, अगर ये पब्लिक इंटरेस्ट में है, मतलब जो इंटेंडेड यूजर्स हैं उनको यूज में आता है, अगर उनके लिए मैटर करता है तो वो मटेरियल है. नेचर कैसा है, नेचर ऑफ द एंटिटी, अगर नेचर ऑफ द एंटिटी जैसे उस किसी एंटिटी में सेल बहुत इम्पोर्टेंट है, किसी एंटिटी में सर्विसेज बहुत इम्पोर्टेंट है, ऐसे बोल के. दैट दिस इज ऑनरशिप. ऑनरशिप मतलब कि ऑनरशिप से रिलेटेड एक चीज़ ये है कि अगर आपका वर्किंग कैपिटल का फंडिंग लोन से हो रहा है ना कि इक्विटी से, तो जो आपके यूजर्स हैं उनका मेन फोकस रहेगा अर्निंग कितनी है, उसी हिसाब से आप उसको फंड कर पाएंगे. तो हमें हमेशा उसके हिसाब से सोचना है, ठीक है. और लास्ट एंड द नॉट द लीस्ट, रिलेटिव वॉलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क. वॉलेटिलिटी क्या है, कैसा वॉलेटाइल मार्केट है बेंचमार्क को, ये अगर हम सेट करते कि मटेरियल है, अगर ये बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है तो हम उसको मटेरियलिटी उस हिसाब से सेट करेंगे. So this is the guys for nature of auditing. We have finished our nature of auditing on 6/32 of the 28/9. We have started from 10 or 11. So it took us around 6 hours to complete the chapter. So our dedication is just nothing. Just I believe in myself and this I choose to give you something. So मेरा इंटेंशन यही था कि मैं अपना पूरी कोशिश करूं, अगर मैंने कोई कमिटमेंट किया तो उसके मैं खड़ा होता. सो यू कैन अप्रिशिएट अस, यू कैन डू वन थिंग, यू कैन सब्सक्राइब आवर चैनल, यू कैन लाइक शेयर कमेंट एंड लास्टली एंड जस्ट से विथ मी दैट यू कैन एंड यू विल. Let's say I can and I will. I believe in myself. I believe in myself. I can and I will. Just say these three with me. I believe in myself. I can. I will. Okay. Thank you for watching. Keep learning. Keep learning. Keep watching. And do clear your CA exams. Bye-bye.